पैनियां बड़ियां चवड़ा मारी जाना अभी आदिल ही शुरू हुआ चीखे मारने रेलवे का पैर है
डबल पंच मारा डबल पंच तो की है डबल पंच नहीं मारता भाई आर्मी का नहीं ना है असली आर्मी का होना फिर बस तो ही गा रहे हैं ना पॉइंट सेव कर रहे हैं हमने तो ये बोले पॉइंट लेते हैं नहीं एक राउंड में 6 पॉइंट नहीं है वो 2 पुठा पाया उन्हें पीछे भेज दो अगे आना बच गया बड़ा खुश होना है ये स्टैमिना बड़ा है स्टैमिना नहीं मुकता था रेलवे वालों के साथ एक कारीगर के साथ तो असली दुश्मनी और बड़ी दुश्मनी रेलवे वाले नाल मेरा रेलगाड़ी लोग कुटे कितने तो की है असी रेलवे वाले ने देनी मूवी आलिम भाई क्या हमारा तस्वीर खींचनी है फिल्मी की यार है जेडे बंदे गंदे गंदे खिलाड़ी ने ना प्यार खराब हो गया आदिल भाई वेरी गुड आदिल भाई का सही था खराब हो गया आदिल भाई पैर माले दे पैर पे पैर रखते हैं आदिल भाई हेलो यार भाई यार इसे बिठाओ हेलो हेलो भाई खान साहब हेलो भाई तो अगला की दे भाई कोई गल नहीं यार की कर रहे ਇਹਦਾ भी कट कोई गल नहीं शुरू कराते ना शुरू कराती हूँ बड़ी पहाड़ी लगी है नीचे लगी नीचे की भी मूवी बनाते किन्ने खाने नहीं मुकते 10 तो टप गया स्कूल नाल टपया 10-11 पॉइंट हो गए देख रहा शान हो 0 जिसमें ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है आदिल बिन तलत पंजाब।
गए कहानी दस रहे पूछेंगे तो ये सब क्या पूछा वैसे बुजुर्ग